इस चिड़िया के गले में कुदरत ने एक ऐसा मशीन फिट किया है कि ये जो भी आवाज एक बार सुनती है तुरंत उस आवाज की कॉपी करना चालू कर देती है, जैसे किसी बच्चे की रोने की आवाज। या फिर दूसरे पक्षियों की आवाज। कुत्ते की आवाज, कार और हॉर्न की आवाज और पता ना क्या क्या। दरअसल इस बर्ड का नाम है लार बर्ड, जिसे मिमिक बर्ड भी कहा जाता है। ये बर्ड किसी भी आवाज की कॉपी लगातार 30 मिनट तक कर सकता है, जब तक इसे कोई दूसरा आवाज ना सुनाई दे।